आज हम आपको दिखाएंगे दोनों टॉप ब्रांड एंगल ग्राइंडर का प्रॉब्लम क्या है, जो कि चलता है और रुक भी जाता है और आर्मेचर फॉल्ट को हीट हो जाता है। इसका सॉल्यूशन हम निकालेंगे। ये हिटाची मॉडल और ये Makita Angle का मॉडल है। दोनों का इसका बेयरिंग टूट गया है अंदर से और इसका प्लेट अभी खोल देते हैं। इसके बाद इसको पूरा ओपन करेंगे। इसको चला के दिखा देता हूँ। हिटाची को ऑन करते हैं। इसका प्रॉब्लम दिखाएंगे। बेयरिंग टूट गया है करते हैं साइड और एक करके खोलेंगे और उसका अंदर और कुछ अंदर ग्रीस से पूरा भरा हुआ है और ये बेयरिंग जो है पूरा ठीक ठाक है, आप देख सकते हैं। इसको करते हैं साइड। कार्बन उसी को आर्मेचर को पकड़ के रखता है, आप देख सकते हैं इसका हालत। आर्मेचर का क्या हालत हुआ है आप देख सकते हैं। आगे का बेयरिंग ठीक ठाक है, थोड़ा सा चाल हुआ है। आप देख सकते हैं ये पीछे का बेयरिंग जो है टूट गया है, इसीलिए वो जाम हो रहा है और आर्मेचर को हिट कर रहा है, मशीन हीट हो जाता है।
की वजह से ये हीट होता है। अभी देखेंगे हम जो हिटैची का है, हिटैची को खोलेंगे और उसको भी देखेंगे, शायद यही प्रॉब्लम होगा। देखते हैं। पूरा अंदर में ही दुब के रह गया।